अरे मैयारी, मुझे करंट लग गया, कोई बचाओ, मुझे बचाओ। अरे बाप रे, इसे क्या हो गया? ये तो इधर इशारा कर रहा है। ओह मजे आ गए, मुझे तो पैसे और सोना मिल गया। चलो मजे करते हैं। ये चिमकंडी तो साला लालची निकला। चलो फिर से सोना और पैसे भी बनाकर करंट लगाते हैं। बचाओ, मुझे बचाओ। वाह, मुझे तो पैसे और सोना मिल गया। अरे इसे क्या हुआ? ये तो इधर इशारा कर रहा है। अच्छा, ये सब उठाने की बोल रहा है। चलो मजे आ गए। मुझे क्या, ये मरे तो मर जाए। इतनी भी लालची नहीं। चलो फिर से ट्राई करते हैं, कोई तो अच्छा मिलेगा। अरे इसे तो करंट लग गया। चलो इस लकड़ी से इसे दूर कर देती हूँ। वो बच गया। ओ भाई उठो, क्या तुम अब ठीक हो? हाँ, मैं ठीक हूँ। ये लो तुम्हारे पैसे और सोना। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये लड़की तो बहुत ईमानदार है यार। चलो इंटरव्यू देखिए। ओ, इस लड़की का तो हाथ टूटा है। अरे बाप रे, ये तो वही आदमी है। चलो 2 कागज। चल भाग चिमकंडी, तू तो लालची है, तुझे नहीं लेना। ये लो मेरे कागज। चल भाग लालची औरत, कहीं की भूखी। ये लो मेरे कागज। वाह क्या बात है, तुम तो इंटेलिजेंस हो। तुम्हारा सिलेक्शन हो गया। अरे भगवान, पर मेरा तो हाथ ही नहीं है। रुक जा बेटा, मुझे पता है तेरे मोबाइल में जादू काम नहीं कर रहा। जादू करने के लिए सबसे पहले इस लाइक वाले बटन को दबाना है, उसके बाद इस सब्सक्राइब वाले बटन को दबाना है, फिर इस शेयर वाले ऑप्शन पर जाकर इस व्हाट्सएप वाले बटन पर दबाकर रखना है। देखो बेटा, जादू हो गया। अगर विश्वास नहीं है तो एक बार करके देखो। चलो इसे मैं ठीक कर देता हूँ। वाह मजे आ गए, मैं ठीक हो गई। बहुत बहुत धन्यवाद।